गाइस आज हमारे पास आई है शेवलेट क्रूज़। इस गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम कस्टमर ये बता रहा है कि गाड़ी तो स्टार्ट नहीं हो रही और इसका हम इग्निशन ऑन कर रहे हैं तो सिर्फ इतनी लाइट ऑन हो रही है, इसे प्रेस करने पे इग्निशन ऑफ हो जाता है। हम क्लच दबा के इग्निशन सेल्फ मारने की कोशिश कर रहे हैं तो भी गाड़ी के अंदर कुछ चीज़ें काम नहीं कर रही, सिर्फ यही चीज़ दिखा रहा है, प्रेस ब्रेक पैडल, प्रेस क्लच पैडल। अब देख सकते हो क्लच हमने पूरा दबा रखा है। उसके बाद हम इसे ऑन करना चाह रहे हैं, ये कुछ भी नहीं दिखा रहा। ठीक है, तो इसको मैन्युअली चेक करने का तरीका ये है, इग्निशन जब ऑन नहीं होता इसका जो प्रेस बटन है उसको हम प्रेस करके रखेंगे 10 से 15 सेकंड के लिए। तो इग्निशन इसका ऑन हो जाता है, आप देख सकते हो। ठीक है, अगर जैसे हम इसे फिर बंद करके फिर ऑन करना चाहेंगे तो ये ऐसा ऑन नहीं होने का, इसको हमें फिर प्रेस करके रखना पड़ेगा। तो इसका इग्निशन ऑन हो जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि इसका इग्निशन ऑन हो चुका है। गाड़ी के मीटर के अंदर सारी लाइटें तमाम आ रही हैं, जितनी भी लाइटें होती हैं। एक बार फिर मैं आपको दोबारा ऑन करके दिखाता हूँ प्रेस करके। आप लोग देख सकते हो सारी लाइट इसके अंदर आ रही है, लेकिन इसके अंदर चेक इंजन की लाइट नहीं आ रही। जो ECM चेक इंजन लाइट होती है, इंजन चेक इंजन की लाइट, वो नहीं आ रही। ECM की लाइट जो होती है, इसको फिर प्रेस करके रखता हूँ। आप लोग देखिए इसमें अंदर चेक इंजन की लाइट नहीं आ रही, ये देख सकते हो आप लोग। तो ये मैनुअली तरीका है गाड़ी को चेक करने के लिए, इसका जो फॉल्ट है कि गाड़ी का इग्निशन ऑन क्यों नहीं हो रहा, गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं हो रही। इसको आप प्रेस करके रख के इग्निशन ऑन करके देख सकते हो कि गाड़ी के अंदर सारी लाइटें हैं या नहीं है। अब इसकी गाड़ी के अंदर हमारे चेक इंजन की लाइट नहीं है, इसका मतलब इसके या तो वायरिंग में इशू है, वरना तो हम लोग पहले इसकी वायरिंग चेक करते हैं, उसके बाद इसका ECM चेक करेंगे। बाहर निकल के देखते हैं हम इसे बोनेट में ECM कपलर वगैरह सब कुछ लगा है या नहीं लगा, जो भी चीज़ें। इसके अंदर ECM इसका लगा हुआ है डेल्फी। तो ये हम लोग इसकी वायरिंग चेक करते हैं, पहले इसमें सप्लाई आ रही है नहीं आ रही, प्लस माइनस। ठीक है, अब इसमें अंदर प्लस पॉजिटिव जो है 12 वोल्ट आ रहा है, पॉजिटिव 12 वोल्ट इसके अंदर आ रहा है। हम प्लस माइनस चेक करते हैं, अगर इसमें इसका प्लस हर पिन पे इसका प्लस आ रहा है, इन तीनों पिनों पे प्लस आना चाहिए इग्निशन मेन जो आता है डायरेक्ट। और ये तीन इनकी ग्राउंड है, इन पे चेक करते हैं ग्राउंड आता है नहीं आता। इस पिन पे आप देख सकते हो ग्राउंड आ रहा है। ये हमारी टेस्टिंग लाइट थोड़ी अटक नहीं रही, हम इसे चेक करते हैं एक बार कि तीनों पिनों पे ग्राउंड है या नहीं है। हम रुक करके इन्हें चेक करते हैं। ये लगाया दूसरी थिम्बल पे, इस पे भी आप देख सकते हो बल्ब जल रहा है, इसका मतलब ग्राउंड आ रहा है इसके अंदर भी। ये लगाया तीसरे पे, इस पे भी ग्राउंड आ रहा है, इसका मतलब इसकी वायरिंग ओके है। ECM के ऊपर जो सप्लाई आनी चाहिए वो सारी ओके आ रही है। अब इसका टाइम है, इसको ECM चेक करना पड़ेगा। ECM के अंदर फॉल्ट है इसके अंदर, हम वो चेक करके आपको बताते हैं। इसका ECM खोल दिया, इस ECM को चेक करते हैं। ये आप देख सकते हो गाड़ी हमारी खड़ी है क्रूज। इसका ECM रिपेयर करके गाड़ी में फिट करा है। अब इसके अंदर चेक करते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। इसके ECM के अंदर प्रॉब्लम थी, रिपेयर करके लगाया है, अब चेक करते हैं। ये रखी हमारी चाबी, ये दबाया हमने क्लच, ये प्रेस करा पुश बटन। आप लोग देख सकते हो इसका इग्निशन भी आ गया और हमारी गाड़ी भी स्टार्ट हो चुकी है, आप लोग देख सकते हो। जैसे कि इस गाड़ी के अंदर पहले ECM की लाइट नहीं आ रही थी, अब आप देख सकते हो इसके अंदर ECM की लाइट भी आ चुकी है और गाड़ी हमारी, ये दबाया हमने इसका क्लच और गाड़ी स्टार्ट।
गाड़ी करी बंद, हमने दोबारा दबाया प्रेस बटन, गाड़ी स्टार्ट।